दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं कि आप जो बच्चों के अंदर स्ट्राइडर को कैसे अप्रोच करना है, क्या कैसी डिफरेंट डायग्नोसिस है और कैसे उसको मैनेज करना है। मेनली जो आपका रिस्पिरेटरी सिस्टम होता है बच्चों के अंदर, उसमें 3 टाइप की प्रॉब्लम लेके आता है बच्चा। पहली प्रॉब्लम आती है जब प्रॉब्लम होती है एक्स्ट्रा थोरेसिक एक्स्ट्रा पल्मोनरी, तो आवाज़ प्रोड्यूस होती है, वो होती है स्ट्राइडर। यदि प्रॉब्लम होती है आपको इंट्रोथोरेसिक और एक्स्ट्रा पल्मोनरी में, तो जो साउंड प्रोड्यूस करता है वो तो वीज। और यदि पल्मोनरी प्रॉब्लम है तो वो साउंड प्रोड्यूस करता है उस या तो क्रीपिटेशन या ग्रंटिंग या दोनों। ठीक है, तो ये 3 मेनली कंडीशन आती हैं और तीनों को हम 3 वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो पहली वीडियो है तो इसमें हम स्ट्राइडर डिस्कस करने वाला हूँ आपके साथ में। तो स्ट्राइडर के अंदर दोस्तों सबसे पहले हमें देखना है कि स्ट्राइडर सिंस बर्थ नॉट एसोसिएटेड विद फीवर। यदि ऐसी कंडीशन है शुरू से बर्थ से ही है तो उसका वो कंडीशन में आपको डायग्नोस या आपका प्रोविजनल डायग्नोसिस होना चाहिए लैरिंगोमलेशिया। लेकिन यदि स्ट्राइडर अपीयर लेटर एंड एसोसिएटेड विद फीवर तो 2 कंडीशन आती हैं दोस्त। नंबर 1 आती है एक्यूट लैरिंगो ट्रैकियोब्रोंकाइटिस और सेकंड आता है एक्यूट एपिग्लोटाइटिस। ठीक है, ये आप इसको हम क्रूप भी बोलते हैं। तो इनको हम स्पेसिफिक बात करते हैं। लैरिंगोमलेशिया क्या होता है, ये मोस्ट कॉमन कंजाइटल एनोमली होता है दोस्त लैरिंग्स के अंदर। ये आपका डायरेक्ट एमसीक्यू पूछा जाता है। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम आपका जो एमबी पर्पज होता है, प्रोफेशनल एग्जाम होता है और जो क्लिनिकल उसकी तो बात करेंगे, साथ साथ आपके जो नीट पीजी के अंदर इससे रिलेटेड एमसीक्यू आते हैं वो भी मैं इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाला हूँ। तो आप सारी चीज़ इस वीडियो के अंदर कवर होंगी। तो पहला चीज़ आता है कि मोस्ट कॉमन कंजाइटल एनोमली है लैरिंग्स के अंदर। सेकंड चीज़ आती है मोस्ट कॉमन स्ट्राइडर इन लेस देन 2 ईयर, ये भी आपका लैरिंगोमलेशिया होता है। ठीक है, तीसरा पॉइंट मोस्ट कॉमन इफेक्ट किसको करता है, सुप्राग्लोटिक लैरिंग्स रीजन होता है ना, सुप्राग्लोटिक लैरिंग्स उसको सबसे मोस्ट कॉमन इफेक्ट करता है ये। चौथा है क्लिनिकल हॉलमार्क, ये होता है आपका इंटरमिटेंट एंड एपिसोडिक स्ट्राइडर इज द क्लिनिकल हॉलमार्क ऑफ लैरिंगोमलेशिया। इसके अंदर क्या होगा, यदि बच्चा यदि क्राइंग करता है, यू इसके साथ क्राइंग के साथ बढ़ेगी आवाज़, वो आपका स्पाइन यूआरआई के कंडीशन में आपका आवाज़ स्ट्राइडर की आवाज़ बढ़ती है। लेकिन यदि हम शांत रहता है बच्चा या प्रोन पोजीशन में है तो उसमें स्ट्राइडर की आवाज़ कम होती है। तो इसमें हम क्या करते हैं दोस्त, इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस करते हैं हम लैरिंगोस्कोपी। इसके अंदर हमको दोस्तों मिलता है ओमेगा एपिग्लोटिस। ठीक है, ये आपका डायरेक्ट एमसीक्यू आता है। तो उसके बाद ट्रीटमेंट क्या होता है, इसके अंदर ऑब्जर्वेशन मेन ट्रीटमेंट होता है, क्योंकि जो मोस्ट ऑफ द केस होते हैं ना वो आपका 18 से लेकर 24 मंथ में आपका ऑटोमेटिकली अपने आप ठीक हो जाता है। और यदि परसिस्ट रहता है उसके बाद भी तो हम सुप्रा ग्लटोप्लास्टी करते हैं इस कंडीशन में। ठीक है, ये आपका पहली कंडीशन थी दोस्तों लैरिंगोमलेशिया। यदि आपका हमने डायग्नोस्टिक किया और स्ट्राइडर बर्थ के बाद स्टार्ट हुआ है और फीवर भी है तो इस कंडीशन में 2 आती हैं, एक्यूट लैरिंगोब्रोंकाइटिस और ये। तो इन दोनों में से ज़्यादा कॉमन होता है ये एक्यूट लैरिंगोब्रोंकाइट ट्रैकियोब्रोंकाइटिस, और रेयर होता है एक्यूट एपिग्लोटाइटिस। तो इसकी हम बात करते हैं। जो आपका इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस था लैरिंगोमलेशिया के अंदर, उसके अंदर 2 अलग साइन भी मिलते हैं, उनको भी हमें पता होना चाहिए। डाटा एमसीक्यू पीजीआई के अंदर किसी पूछा जाता है, फ्लोपी एरिएपिग्लोटिक फोल्ड्स और आपका प्रोमिनेंट रेटिनोइड्स। ठीक है, तो दोस्त ये आप हमने बात की अभी तक लैरिंगोमलेशिया में। अब चलते हैं जो दो बाकी कंडीशन है उसके बारे में। दोनों 2 बाकी कंडीशन है। नंबर 1 जो कंडीशन आती है वो है एक्यूट लैरिंगोट्रैकियो ब्रोंकाइटिस, जो कुर्बी बोलते हैं। ये मोर कॉमन होता है कंपेयर टू एक्यूट एपिग्लोटाइटिस से, ये रेयर होता है थोड़ा। तो इसमें मोस्ट कॉमन होता है वायरल इन्फेक्शन। मोस्ट कॉमन इसके अंदर वायरल के अंदर पैरा इन्फ्लुएंजा वायरस टाइप 1 आपका कॉमन कोज होता है। सेकंड दोस्त आता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन। बैक्टीरियल इन्फेक्शन के अंदर स्ट्रेप्टोकोकस आपका कॉमन कोज होता है। उसके बाद क्लिनिकल फीचर पे चलते हैं। क्लिनिकल फीचर आपका वायरल आपका प्रोड्रोन है, तो 1 to 2 दिन के बाद फीवर होगा। उसके बाद मॉडरेट ग्रेड का फीवर वो 1-2 दिन के बाद होता है। उसके बाद स्ट्राइडर अपने को मिलेगा और कफ आपका बार्किंग और सी लाइक कफ इसके अंदर मिलती है। किसके अंदर, एक्यूट लैरिंगोट्रैकियो ब्रोंकाइटिस के अंदर।
उसके बाद सेकंड चीज़, नेक्स्ट चीज़ आती है वो इसके अंदर इन्वेस्टिगेशन। इन्वेस्टिगेशन हम क्या करेंगे दोस्त, एक्सरे नेक करते हैं हम, एपी व्यू। इसके अंदर स्टीपल साइन बहुत इंपॉर्टेंट साइन है क्रूप के अंदर या एक्यूट लैरिंगोट्रैकियो ब्रोंकाइटिस के अंदर। उसके बाद ट्रीटमेंट दोस्तों माइल्ड ट्रीटमेंट यदि कंडीशन है तो ड्रग ऑफ चॉइस होता है डेक्सामेथासोन। यदि मॉडरेट टू सीवियर है उस कंडीशन में होता है ड्रग ऑफ चॉइस आपका रेसेमिक एपिनेफ्रिन नेबुलाइजेशन। यदि ये भी देने के बाद कंडीशन इंप्रूव नहीं होती है तो हम देते हैं हिलोक्स इनहेलेशन। इसमें क्या होता है 80% हीलियम 20% O2। ठीक है, ये आपका इसका मैनेजमेंट है। तो अभी हमने बात की सेकंड कंडीशन की जो है एक्यूट लैरिंगोट्रैकियोब्रोंकाइटिस। हम थर्ड कंडीशन, लास्ट कंडीशन एक्यूट एपिग्लोटाइटिस। एपिग्लोटाइटिस थोड़ा कम होता है, रेयर होता है, और इसका कॉमन कोज होता है इन बैक्टीरियल इन्फेक्शन। इसमें सबसे ज़्यादा कौन सा, स्ट्रेप्टोकोकस। क्लिनिकल फीचर क्या होंगे इसके अंदर, एक्यूट ऑनसेट ऑफ हाई ग्रेड फीवर विद चिल्स। इसके अंदर आपको चिल्स देखने को मिलती है, और टॉक्सिक लुक इसके अंदर कॉमन है। स्ट्राइडर जो तीनों के अंदर कॉमन था। मिनिमम और नो कफ। ड्रूलिंग ऑफ सलाइवा आप क्लिनिकल फीचर में आता है, क्योंकि आपका एपिग्लोटिस का इन्फ्लेमेशन है तो उसको स्वेलो नहीं कर सकता सलाइवा को, इसलिए ड्रूलिंग ऑफ सलाइवा इसका हम करेक्टरिस्टिक मान सकते हैं तीनों के कंपेयर में। ट्राइपॉड पोजीशन पे आता है। स्निफिंग डॉग पोजीशन, थोड़ा आगे की तरफ झुका हुआ, इसके अंदर कॉमन पोजीशन मिलती है। यदि एक्सरे करते हैं तो लेटरल व्यू करते हैं। इसके अंदर थंब साइन आपका इंपॉर्टेंट है, डायट क्वेश्चन पूछा था, थंब साइन किसके अंदर मिलता है। ट्रीटमेंट दोस्त आपका मैनेजमेंट आता है। फर्स्ट स्टेप आपका अर्ली और इलेक्टिव इंट्यूबेशन करते हैं, क्योंकि इसके अंदर आपका सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। उसके बाद आपका आईवी फ्लूइड, आईवी एंटीबायोटिक कौन सी चढ़ाते हैं ज़्यादातर, थर्ड जनरेशन सिफेलोस्पोरिन। ठीक है दोस्त, तो ये हमने इस वीडियो के अंदर डिस्कस किया आपके साथ कि आपको स्ट्राइडर के 3 डिफरेंट डायग्नोसिस हैं, तो इनको हमको कैसे अप्रोच करना है। तो पहला था लैरिंगोमेलेसिया, उसके बाद एक्यूट लैरिंगोट्रैकियोब्रोंकाइटिस, फिर एक्यूट एपिग्लोटाइटिस। तो इनको हमने देखा कैसे कैसे डिफ्रेंशिएट करना है, कैसे कैसे इनको मैनेज करना है, कैसे कैसे इन्वेस्टिगेट करना है। तो दोस्त इससे आपको बहुत कम टाइम के अंदर बहुत अच्छा आइडिया लग गया होगा कि इनको है क्या और कैसे अप्रोच करना है। तो ये वीडियो से आपको फ़ायदा होता है दोस्त, तो आप ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और वीडियो पसंद आया, आपने अभी तक देख रहे हो तो यार लाइक करके ज़रूर जाना। इससे मेरे को नेक्स्ट वीडियो बनाने में थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा कि हाँ अच्छा वीडियो बन रहा है और लोगों को फ़ायदा हो रहा है। तो थैंक यू, बाय।